discussing the 2016 NEET MDS oral pathology question paper. Fine. So the first question, let's go to the first question. Encephalotrigeminal angiomatosis is also known as, anyone can tell me? Please look at the options and let me know your answers. Encephalotrigeminal angiomatosis. We have studied this before also. I think last week also we studied. If anyone can remember. Yes, please. I would like to hear from you. This is not a tough question. This is a repeated question. No reply. Okay, let me tell you then. It is Sturge-Weber syndrome. Okay, so let's see what is Sturge-Weber syndrome. It is associated with chromosomal anomaly. Okay, chromosomal anomaly, nucleotide transcription in GNAQ gene. Please remember this gene. They often ask the gene and the chromosome location. Okay, that is 9q21. Okay, then what are the clinical features of Sturge-Weber syndrome? We studied this. This is known as what? Port wine syndrome or port wine stain. Okay, port wine stain. It's like the color of wine, right? So it is known as port wine stain. Fine. Then it has seizure. In radiograph, MRI or CT scan, we see TREMTRA calcifications. Please remember TREMTRA calcification in radiograph. TREMTRA calcification is seen in radiograph. Then port wine stain and weakness. Then retardation is there, glaucoma, epilepsy. But most important characteristics are TREMTRA appearance. Please remember that, and port wine stain. These generally are the two most important aapko jo features hai jisse ki you can identify Sturge-Weber. So there are some more options here. What is Sotos syndrome? What is Pyre-Robin syndrome? Anyone can tell me what is Pyre-Robin syndrome? What are the triad of Pyre-Robin syndrome? Anyone? Kya kya hota hai? Glossoptosis. Then retrognathia. And one more was there. What was that? Cleft lip or palate? Aapka, it is cleft palate. Okay. So, jo aapka Pyre-Robin hai, triad of glossoptosis, retrognathia and cleft palate. Okay, Pyre-Robin. Now, what is Sotos syndrome? What is Osler-Weber syndrome? Let's study them. Okay. So this was port wine or Sturge-Weber. It is also known as encephalotrigeminal. Okay. So Sotos syndrome mein kya hota hai? Mutation in NSD1 gene. Okay. Please remember this one. In chromosome 5 cause Sotos syndrome. Isme kya hota hai? Cerebral gigantism. Okay. Sotos syndrome, cerebral gigantism. Okay. Sotos syndrome is an uncommon genetic disorder which is distinguished by extraordinary physical growth in children in the first 2 to 3 years of their life. So, jo inka first 2 to 3 years of life hota hai, isme extraordinary physical growth hota hai. See, he has an extraordinary larger head. Okay, so it is also known as cerebral gigantism. This is Sotos syndrome. Okay, so now Osler-Weber-Rendu syndrome. Okay, so isko hereditary hemorrhagic telangiectasia bhi bolte hai. Ab telangiectasia kya hota hai? We'll study this. Okay, so how to remember the features of Osler-Weber-Rendu syndrome? This is a mnemonic: teach telangiectasia, epistaxis, AB malformation, matlab atriovascular malformation, atriovalvular malformation, then cerebral abscess ho sakta hai aur hemorrhages bhi ho sakta hai. It may be in the pulmonary or GIT. Okay, so this was described by 3 different persons named Henry Rendu, William Osler and Parkes Weber. Okay, that's why it is known as Osler-Weber-Rendu syndrome. So it is a hereditary disease, autosomal dominant pattern. Okay, so please remember Osler-Weber syndrome is an autosomal dominant disease. It comes, okay, aapko aata hai exam mein, which are autosomal dominant, which are autosomal recessive. Present as mucocutaneous telangiectasias and AV malformation involving
GI tract, lungs, spleen, CNS, and nasopharynx. Okay, let's see. So what is telangiectasia? Telangiectasia is a condition in which widened venules, tiny blood vessel, cause thread-like red lines, patterns on the skin. So thread-like, dekho, ye sara hai. It is like threads, like smaller threads. Okay, so these are known as telangiectasias. Okay, these patterns or telangiate form gradually and often in cluster. They are sometimes known as spider vein because of their fine and wave-like structure appearance. Okay, so inko spider veins bhi bolte hai. Then we studied there is epistaxis. So what does epistaxis means? Anyone can tell me what is epistaxis? Bleeding from nose. Nasal bleeding. From? Bleeding from? From the nose. Okay, bleeding from the nose. Okay, so here, jo Osler Weber Rendu syndrome hai, telangiectasia hota hai, jo spider vein we studied, there is epistaxis aur ye cardio jo aapka symptoms hota hai. Theek hai? So now pyrorobin. Pyrorobin is a also known as pyrorobin anomaly or pyrorobin anomalat. Okay, congenital condition of facial abnormality is a chain of certain. इसमें तीन चीजें होता है क्लेफ पैलेट रेट्रोग्निथिया एंड ग्लोसोप्टोसिस सो इन माय लास्ट क्लास आई डिड नॉट एक्सप्लेन टू यू व्हाट इज ग्लोसोप्टोसिस सो आई वाज रिमेंबरिंग टुडे कि आज एक्सप्लेन करना है व्हाट इज ग्लोसोप्टोसिस सो व्हाट इज ग्लोसोप्टोसिस इट इज एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन कॉज्ड बाय बैकवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ द टंग बेस जो टंग होता है वो पीछे चला जाता है दैट्स व्हाई देयर इज सम एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन ओके देयर इज अनदर डेफिनेशन हियर Glossoptosis is a medical condition and abnormality which involves the downward displacement or retraction of the tongue. Okay, so tongue is moving backwards. Okay, and that's why there is some airway obstruction. Okay, so that's why there is some airway obstruction. Okay, so it may cause non-fusion. This may also happen non-fusion of the heart palate causing cleft palate. Okay. तो इट इज वन ऑफ द फीचर्स ऑफ पाइरोरोबिन सिंड्रोम सो आपको याद रखना है टंग पीछे चला जाता है उसके कारण आपको एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन होता है दिस इज ग्लोसोप्टोसिस सो प्लीज रिपीट आफ्टर मी व्हाट इज द ट्रायड ऑफ पाइरोरोबिन प्लीज टेल मी क्या क्या होता है लेफ्ट पैलेट यस ग्लोसोप्टोसिस नेक्स्ट रेट्रोग्निथिया ओके वेरी फाइन ओके Next question, mutation in which chromosome is related to dentinogenesis imperfecta? Anyone can tell me? Mutation in which chromosome leads to dentinogenesis imperfecta? 4, is it 4, is it 6, is it 10, is it 14? Anyone? Okay, I don't think you have any ideas. 4, yeah, very good. So D hai yaha pe, dekho, D is the fourth alphabet. So please remember chromosome. अभी इसका जीन कौन सा है ओके क्रोमोसोम तो हमको पता चल गया इट इज क्रोमोसोम 4 नाउ वी शुड स्टडी द जीन आल्सो सो द जीन इज डीएसपीपी जीन प्रेजेंट इन क्रोमोसोम 4 इज रिस्पांसिबल फॉर द सिंथेसिस ऑफ डेंटिन सियालोप्रोटीन डेंटिन ग्लाइकोप्रोटीन एंड डेंटिन फॉस्फोप्रोटीन एबनॉर्मलिटीज ऑफ दिस जीन रिजल्ट्स इन डेंटिनोजेनेसिस इंपरफेक्टा सो प्लीज रिमेंबर डीएसपीपी जीन ओके डीएसपीपी जीन इज प्रेजेंट इन क्रोमोसोम Okay, so that is the DSPP gene. Okay, so I have got the list of some other genes and other syndromes also. Jo aapko yaad karna hai, please study it from your notes when I upload in the aapka jo notes mein jab upload karunga, please study it from there. We have got Wolf, Hirschhorn syndrome, Jacobson syndrome, Angelman syndrome, Turner syndrome, Williams syndrome, Kreiduchar, Charcot-Marie Tooth. कैट आई सिंड्रोम डिजॉर्ज सिंड्रोम सी एम एल तो इनमें से कोई भी आ सकता है और आपको पूछ सकता है क्रोमोजोन कौन सा में आपको डिफेक्ट है एंजेलमैन जैसा मैटरनली तो कैसे याद रखेंगे मदर्स आर लाइक एंजल्स राइट मदर्स आर लाइक एंजल्स तो दिस इज डिलीशन ऑफ मैटरनली इनहेरिटेड क्रोमोजोन 15 ओके टर्नर याद रखो डिलीशन ऑफ सिंगल एक्स देन क्राइडोचाइट क्रोमोजोन 5 So please remember this. This is very important. CML, it keeps on coming. It's also known as Philadelphia. Iska jo translocation hota hai, isko bolte hai Philadelphia chromosome. So this list, please study by yourself. Ye pura ka pura list, aapko yaad rakhna hai. Okay? Then there are some genes also like MSX1, hypodontia ya oligodontia cause karta hai. PEX9, it causes molar hypodontia, oligodontia and PEX8 laterals.
Axin-2 causes incisor agenesis. LTB-P3 oligodontia and EDA causes hypodontia. Okay. So what is the difference between hypodontia, oligodontia, and endodontia? Can anyone tell me? Hypodontia kya hota hai? Oligodontia kya hota hai? Less number of teeth. Oligodontia kya hota hai? Few number of teeth means few. Oligodontia. What is the exact number? Six. Yes, six. Okay. So let's see what is hypodontia. Tooth loss except third molars. Ye koi bhi tooth loss ho sakta hai. To usko hum hypodontia bolte. Oligodontia more than 6 teeth missing. If more than 6 teeth are missing, then we call it oligodontia. Okay. Or all teeth missing, we call it endodontia. Okay. Like in complete denture patients. Okay. So let's see the next question. Which of the following shows typical features eyes raised to heaven? Eyes raised to heaven. Cherubism. We studied. Then no clavicle. Clavicle nahi hota hai. Kisme hai? Lidocranial dysplasia. Extremely tall personality. Kaha pe hota hai? Marfan syndrome. Marfan syndrome. Usme आपको कौन सा क्रोमोसोम में डिफेक्ट होता है? एनीवन रिमेंबर्स? देखो मार्फन में एफ है ना, तो इट इज क्रोमोसोम 15. ओके, प्लीज रिमेंबर दैट. ओके, सो दिस इज चेरुबिज्म और चेरब चेरब आईज रेज टू हेवन. देखो इसका आईज रेज टू हेवन है. दिस चेरुबिज्म टर्म हैज बीन कॉइन्ड फ्रॉम द वर्ड चेरुब, जो कि लाइक इन अब्राहमिक रिलीजियंस देयर इज अ some angel or something related with that, jo angelic hai kuch. I forgot exactly. So anyone would like to tell cherub kya tha? I read in our last class, I think. Please anyone can tell me what was cherub? Some angelic jo god ka represent karta hai, something like that. Okay, so cherub. Okay, चाबी चिक्स तो है, बट ओके चेरुब मे बी लाइक दैट. ओके, सो आई फॉरगॉट चेरुबिज्म. देखो इसको सिनोनिम्स क्या है? फेमिलियल फाइब्रस डिस्प्लेशिया. इसको फेमिलियल फाइब्रस डिस्प्लेशिया भी बोलते हैं. डिसेमिनेटेड जुबेनाइल फाइब्रस डिस्प्लेशिया. फेमिलियल मल्टीलोकुलर सिस्टिक डिजीज ऑफ द जोस, ये भी बोलते हैं. दिस इज एन ऑटोसोमल डोमिनेंट डिजीज. ओके, सो प्लीज रिमेम्बर चेरुबिज्म इज एन ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसऑर्डर. ओके, the cause of cherubism is believed to be traced to genetic defect resulting from a mutation in HSH3BP2. Please remember this, note down, from chromosome 4p16.3. ek काफी complicated चीज है. only ab very proficient in this thing genetic studies can only tell. okay, so anyway our work is not to do this analysis. please remember this gene SH3BP2 or chromosome have 4p16.3. okay, so nasolabial cyst is derived from, kaha se derived hota hai nasolabial cyst? anyone can tell? so ye jo hai cell rest of cerex, isse alag cyst develop hota hai. rest of molossus se alag hota hai. isme nasolabial is from the nasolacrimal. okay, embryonic remnants of nasolacrimal duct se hota hai. okay, nasolabial, iska answer C hai. theek hai, please, this is the answer is C. okay, nasolabial cyst, or it is known as clustered cyst. okay, other name of nasolabial cyst is clustered cyst. they give this also. okay, according to latest theories, the nasolabial cyst arises from the proliferation of embryonic epithelium tract along the line of fusion of nasolacrimal duct. ठीक है, तो please remember this. now बाकी का बात करते हैं. rest of molossus से क्या originate होता है? आपका radicular cyst. okay, please remember this. then reduced enamel epithelium से क्या होता है? paradental cyst, calcifying odontogenic cyst, dentigerous cyst and eruption cyst. okay, rest of cerex से क्या क्या होता है? odontogenic keratosis, lateral periodontal cyst, gingival cyst and glandular odontogenic cyst, which we'll be studying later in our upcoming classes jab hum cyst and tumor ke bare mein baat karte hain. okay, now most common cyst of the head and neck region is, anyone can tell? cyst of the head and neck region,
most common cyst of the head and neck region? It is thyroglossal. It is thyroglossal. So thyroglossal kya hota hai? Thyroglossal duct cyst is the most common midline congenital neck mass, accounting for 70% of the congenital neck anomalies. Okay, 70% hota hai, theek hai? Common this thyroglossal cyst. Hyperextensibility of tongue is seen in hyperextensibility ka matlab kya hai? Pata hai? Anyone can tell me? What is hyperextensibility? Tongue can touch the tip of the nose. Haan, tip of the nose. Kaun kar sakti hai? Ek celebrity hai jo kar sakti hai. She became very famous, or she was very much trolled because of that. Anyone knows? Ananya Pandey. Haan, Ananya Pandey. Kapil Sharma mein aayi thi na, to usne tongue apna naak pe lagaya tha. So she told that this is my talent. So everyone started trolling na ki star kids ko sirf tongue ko naak pe lagana, wahi un log ka talent hai. So this is Ehlers-Danlos syndrome. Okay, so there are various features besides hyperextensibility of tongue. Okay, so we'll be studying Crigler-Najjar syndrome. Kya hai? That is related to aapka liver se related hai. What is Ellis Van Creveld and Tollner syndrome? We will study. Okay, so Ehlers-Danlos kya hota hai? A group of inherited disorder that mostly affect the skin. Okay, टंग होता है, हाइपर एक्सटेंसिबिलिटी ऑफ द स्किन भी होता है, ठीक है, जॉइंट्स एंड ब्लड वेसल. ओके, इट अफेक्ट्स कनेक्टिव टिश्यू. ओके, तो ये देखो, ये Ehlers-Danlos, देखो ये टंग ही कैन टच आपका नोज में लगा सकता है, देन हाइपर एक्सटेंसिबल जॉइंट्स, ये कुछ भी कर सकता है, मतलब जॉइंट्स जो है इधर उधर कुछ भी कर सकता है, हाइपर एक्सटेंसिबल जॉइंट. इसको रबर मैन भी बोलते हैं. दिस Ehlers-Danlos सिंड्रोम पेशेंट आर ऑल्सो नोन एज रबर मैन. ओके, तो ओरल मैनिफेस्टेशन ऑफ Ehlers-Danlos सिंड्रोम, प्लीज नोट इट डाउन क्या क्या होता है. तो हाइपर एक्सटेंसिबिलिटी ऑफ टंग, इसको क्या बोलते हैं? गॉडलिन साइन. ओके, ये जो हम लोग बोल रहे थे ना, हाइपर एक्सटेंसिबिलिटी ऑफ टंग, इसको क्या बोलते हैं? गॉडलिन साइन. तो वी विल बी डूइंग वन क्लास ऑन ऑल द साइंस, जितना सारा साइंस होता है ना आपका ओरल पैथोलॉजी और ओरल मेडिसिन में, वी विल बी डूइंग वन क्लास ऑन दैट विद पिक्चर्स. ओके, तो अभी फिलहाल याद रखो कि गोल्डन साइंस इज हाइपर एक्सटेंसिबिलिटी ऑफ द टंग. ओके, ठीक है. फिर लॉस ऑफ स्कैलोपिंग ऑफ द डीजे, हमने पढ़ा था एनएमएल के चैप्टर में दैट डीजे देयर इज स्कैलोपिंग होता है ना डीजे में, तो इसमें Ehlers-Danlos सिंड्रोम में देयर इज लॉस ऑफ स्कैलोपिंग ऑफ द डीजे. फिर पल्प स्टोन होता है और Ehlers-Danlos सिंड्रोम में, हाइपोप्लास्टिक एनएमएल होता है, irregular dentinal tubule formation hota hai, easy bruising of the mucosa and hypermobility of the TMJ leading to repeated dislocation of the jaw. So kya hota hai? Jo jaw hota hai, there is repeated dislocation. Okay, repeated dislocation of the jaw in case of Ehlers-Danlos syndrome. So these are the oral manifestation, please remember. Okay, so abhi hum baat kar rahe the Crigler-Najjar. Okay, Crigler-Najjar ek hota hai, Gilbert syndrome ek hota hai, और डुबिन जॉनसन सिंड्रोम एक होता है. तो डेट विल स्टडी इन आवर लीवर चैप्टर इन मेडिसिन, ठीक है. तो फिलहाल याद रखो कि Crigler-Najjar यहाँ पे ऑटोसोमल रिसेसिव दिया है, बट Crigler-Najjar दो तरीके का होता है, टाइप वन टाइप टू. तो एक है ऑटोसोमल रिसेसिव एंड वन इज ऑटोसोमल डोमिनेंट, ठीक है. तो इट अफेक्ट्स द नियोनेट्स, कंप्लीट एब्सेंस ऑफ एक एंजाइम होता है ग्लूकोरोनियल ट्रांसफरेज. ओके, तो Crigler-Najjar में इसका कंप्लीट एब्सेंस होता है. Results range from yellow discoloration to death भी हो सकता है, ठीक है. तो ये है Crigler-Najjar type 1 and type 2. It is very rare type 1 and it is type 2 is uncommon. Type 1 is autosomal recessive and type 2 is autosomal dominant. Okay? ये childhood में पाया जाता है Crigler-Najjar type 2. Okay? और type 1 infancy में. Okay? तो एलिस वैन क्रेवेल सिंड्रोम, ये क्या होता है? एलिस वैन क्रेवेल सिंड्रोम इज ए रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर कैरेक्टराइज बाय शॉर्ट लिम्ब ड्वार्फिज्म होता है. देखो, बच्चा बहुत छोटा होता है, ड्वार्फ होता है, ठीक है. देन एडिशनल फिंगर्स एक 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 दो एक्स्ट्रा हो जाता है, जैसे यहाँ पे देख सकते हो, देयर इज सम एडिशनल फिंगर्स और टोस. पॉलीडेक्टिली, पॉलीडेक्टिली मतलब क्या है?
एक आधा फिंगर ज्यादा हो जाना, ठीक है. एबनॉर्मल डेवलपमेंट ऑफ फिंगर नेल्स एंड इन ओवर हाफ ऑफ द केसेस कॉन्जेनाइटल हार्ट डिजीज भी होता है. मोटर डेवलपमेंट एंड इंटेलिजेंस आर नॉर्मल, ठीक है. दिस इज एलिस वैन क्रेबल सिंड्रोम. टोलनर मॉर्स क्या है, मैंस्के सिंड्रोम. I could not find any much detail about it. Only I could find a synonym जो उसका related है, that is heptacarpo octatarso dactyli combined with multiple malformation. Okay. So macroglossia is seen in all of the following except. Anyone can tell me? Macroglossia का मतलब क्या है? Tongue जो बड़ा होता है ना, उसको macroglossia बोलते हैं, ठीक है. So we can see macroglossia in all except. कहाँ पे नहीं दिखते दिखता है macroglossia? We studied अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था. हाँ, टीच होता है ना, तो टीच से क्या होता है, टेलंजेक्टेसिया. फिर इसे क्या होता है, एपिस्टेक्सिस. फिर ए से क्या होता है, एबी मालफॉर्मेशन. फिर सी से क्या था, एनीवन कैन रिमेम्बर? Okay, let's go back and please and see. हाँ, C से होता है cerebral abscess and H से होता है hemorrhages, that is in the pulmonary or the GI tract. Okay, so that was आपका what we were talking this. Okay, so Tollner syndrome में ये हो गया, Osler-Weber syndrome है इसका answer. What is Beckwith-Wiedemann syndrome? Anyone can tell me? Beckwith-Wiedemann, तो देखते हैं इसके बारे में, ठीक है. Beckwith-Wiedemann में क्या होता है, दिस पिक्चर इज नॉट कम्प्लीट. ओके, ऑर्गेन एंड बॉडी ओवर ग्रोथ. तो ऑर्गेन, कुछ सारा ऑर्गेन और बॉडी का ओवर ग्रोथ होता है. देर इज एन एनलार्ज टंग. ओके, एबडोमिनल एबनॉर्मेलिटीज. एबडोमेन में कुछ एबनॉर्मेलिटीज होता है. लो ब्लड शुगर, हाइपोग्लाइसीमिया. टू मच इंसुलिन, हाइपर इंसुलिनिज्म. ओके, तो दिस इज ए पेशेंट सफरिंग फ्रॉम Beckwith-Wiedemann सिंड्रोम. देखो टंग इसका बहुत बड़ा है, मैक्रोग्लोशिया. ओके, तो नाउ सिम्पसन गुलाबी और बेहमेल सिंड्रोम. ओके, तो बेहमेल सिंड्रोम में क्या होता है, इज ए कंडीशन दैट अफेक्ट्स मेनी पार्ट्स ऑफ द बॉडी एंड ऑफकोर्स प्राइमरीली इन मेल्स. तो इसको ओवरग्रोथ सिंड्रोम बोलते हैं. तो इसमें भी टंग आपका लार्ज मैक्रोग्लोशिया होता है, ठीक है. इन बेहमेल सिंड्रोम, Behmel syndrome also we see macroglossia. Okay, ठीक है. Now neurotransmitter associated with Frey syndrome is, anyone can tell? Neurotransmitter acetylcholine. Acetylcholine, yes, very good. ठीक है, Frey syndrome के साथ. Frey syndrome में क्या होता था आपको याद है? Anyone can tell? Frey syndrome में क्या होता है? Flushing, internal sweating. आप खुद से पढ़ लेना, ठीक है. टेट्रासाइक्लिन स्ट्रेन इन एडल्ट्स आर ड्यू टू, देखो बच्चों में अब देयर आर टेट्रासाइक्लिन अलग अलग होता है ना, डॉक्सीसाइक्लिन है, डेमेक्लोसाइक्लिन है, मिनोसाइक्लिन है. तो मोस्ट ऑफ द टेट्रासाइक्लिन आपका जो बच्चों में इफेक्ट करता है, बट इन एडल्ट्स देयर इज वन स्पेसिफिक टेट्रासाइक्लिन. ये क्वेश्चन अच्छे से पढ़ो. देयर इज वन स्पेसिफिक टेट्रासाइक्लिन व्हिच स्टेन्स द इन एडल्ट्स. वो कौन सा है आपको बताना है. प्लीज रीड द ऑप्शन. एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ डॉक्सीसाइक्लिन फॉर क्रॉनिक पेरियोडोंटाइटिस, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ मिनोसाइक्लिन, यूज ऑफ टेट्रासाइक्लिन ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. ये तो गलत है क्योंकि एडल्ट्स में हम बोल रहे हैं ना, डिग्रेडेशन बाय प्रोडक्ट्स एंड ड्यूरिंग चाइल्डहुड. तो एनीवन कैन टेल मी? ऑप्शन ए. ए तो नहीं है, इसका आंसर बी है, ठीक है. मिनोसाइक्लिन इज द ओनली टेट्रासाइक्लिन. मिनोसाइक्लिन इज द ओनली टेट्रासाइक्लिन दैट कॉजेस जनरलाइज्ड इंट्रिंसिक थिनिंग ऑफ परमानेंट टीथ. ओके, तो मिनोसाइक्लिन क्या करता है, परमानेंट टीथ का डिस्कलरेशन करता है या इंट्रिंसिक स्टेनिंग करता है. इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक स्टेनिंग में पता है डिफरेंसेस क्या है? ओके, वी विल स्टडी इन आवर अपकमिंग स्लाइड्स. ओके, इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक स्टेनिंग. इन ब्लैक पीपल मैक्सिमम पिगमेंटेशन इज सीन इन व्हिच एरिया ऑफ द ओरल कैविटी? एनीवन कैन टेल?
यहाँ पे हम पिगमेंटेशन देखते हैं सबसे ज्यादा जिंजाइबा। अभी फिर लाइक वी हैव बीन स्टडीइंग जिंजाइबा, पर अभी लाइक इन कारंजा में कुछ मॉडिफिकेशन लाया है कि बोल रहे हैं पैलेट में 61% होता है और जिंजाइबा में 60%, ठीक है। बट देयर इज अ कंट्रोवर्सी रिगार्डिंग दैट, बट आपका बट स्टिल इट इज फॉलोड द पुराना आंसर ही अभी हम फॉलो करते हैं कि जिंजाइबा में ब्लैक पिगमेंटेशन होता है, ठीक है। बट रिसेंटली इट हैज बीन अपडेटेड दैट पैलेट में 61% होता है, ठीक है। एटास जिंजाइबा इज द मोस्ट कॉमन साइट फॉर ओरल मेलानिन बेस्ड पिगमेंटेशन, ओके। इनहेरिटेंट पैटर्न्स ऑफ व्हाइट स्पॉन्जेनिवस इज, एनीवन कैन टेल व्हाइट स्पॉन्जेनिवस क्या है? ऑटोसोमल डोमिनेंट, एक्सलिंक्ड रिसेसिव, एक्सलिंक्ड डोमिनेंट। इट इज ऑटोसोमल डोमिनेंट, ओके। व्हाइट स्पॉन्जेनिवस ऑटोसोमल डोमिनेंट होता है, ठीक है। तो ये आप पढ़ लेना खुद से, बकल म्यूकोसा में होता है, व्हाइट पैचेस ऑफ टिश्यू, ठीक है। ये भी आप पढ़ लेना, ठीक है। तो न्यूमोनिक फॉर ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसऑर्डर, देखो इसका न्यूमोनिक क्या है, वेरी पावरफुल डोमिनेंट ह्यूमंस, ओके। वेरी पावरफुल डोमिनेंट ह्यूमंस, ओके। एच कितना है? 3-6, ओके। तो वॉन विल्ब्रेन डिजीज आपका ऑटोसोमल डोमिनेंट, वॉन हिपरलिंडो विल स्टडी इन रेनल, आपका रेनल पैथोलॉजी या रेनल मेडिसिन में स्टडी करेंगे। स्यूडो हाइपोपैराथायरॉइडिज्म, डिस्ट्रोफिक माइटेनिया, ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा, ओस्लर वेबर रेंडो, ये दोनों हमने पढ़ा है, मार्फन हमने पढ़ा है। इंटरमीटेंट पोरफायरा आई थिंक वी हैव नॉट स्टडीड येट, बट विल स्टडी इन अवर अपकमिंग क्लासेस। न्यूरोफाइब्रोमेटिस में होता है, फाइब्रोमेटोसिस में। एकोंड्रोप्लेशिया वी स्टडीड इन अवर प्रीवियस क्लास। नूनान सिंड्रोम, ट्यूबरस स्क्लेरोसिस, ट्यूबरस स्क्लेरोसिस पे एक वीडियो है मेरा, आपका आप हमारे यूट्यूब चैनल पे देख लेना, न्यूरोलॉजी सेक्शन में ट्यूबरस स्क्लेरोसिस पे। हंटिंगटन कोरिया, हाइपर ऑब्सेट, तो प्लीज स्टडी दिस। हेरिडिटरी हेमोरेजिक टेलेंगिक्टिस, जो अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था, ओके। ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर में आता है एल्बिनिज्म, एटेक्सिया, अल्कैप्टन्यूरिया, बीटा थैलेसीमिया। तो ए बी सी डी ई एफ जी एच, ओके। तो अल्बुमिनल सेल्स ऑफ प्लियोमॉर्फिक एडेनमा कैन डिफरेंशिएट इनटू व्हिच टाइप ऑफ सेल, तो ये मैं ही बोल देता हूँ, जो प्लियोमॉर्फिक एडेनमा का सेल है, ओके, या एनी बेनाइन या मेलिग्नेंट का जो सेल है, इट कैन डिफरेंशिएट इनटू आपका नियोप्लास्टिक मायोएपिथेलियल सेल इन बोथ बेनाइन एंड मेलिग्नेंट ट्यूमर्स फॉर्म्स, इंक्लूडिंग एपिथेलियल भी बन सकता है, प्लास्मासाइटोइड भी बन सकता है, स्पिंडल भी बन सकता है, एंड क्लियर सेल वेरिएंट भी बन सकता है। तो इसमें प्लाज्मा साइटोइड है हमारा आंसर, बिकॉज वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट ऑन्कोसाइट, म्यूसिनियस और सेबेशियस इन आवर आंसर, ओके। विच ऑफ द फॉलोइंग डेफिशिएंसी हैज डेफिनेट रोल इन एनामेल हाइपोप्लेशिया, एनीवन कैन टेल मी? विटामिन ए। हाँ, विटामिन ए से केराटिनाइजेशन होता है ना, इट इज रिलेटेड विद केराटिनाइजेशन, दैट्स व्हाई द आंसर इज विटामिन ए, ओके। तो एनामेल हाइपोप्लेशिया जेनरलाइज कैन ऑकर ओनली बाय सिस्टेमिक फैक्टर्स, बोथ विटामिन ए एंड डी कैन कॉज जेनरलाइज एनामेल हाइपोप्लेशिया व्हेन द डेफिशिएंसी ऑकर्स बिफोर 6 years ऑफ एज, एज बाय द एज ऑफ 6 years ऑल द क्राउन्स ऑफ परमानेंट टीथ एक्सेप्ट हाथ मोलर आर फॉर्म्ड, ओके। तो सारा क्राउन आपका परमानेंट टीथ का फॉर्म हो जाता है 6 years के आसपास, बट थर्ड मोलर का सिर्फ फॉर्म नहीं होता है। और ये जो एनामेल हाइपोप्लेशिया, इट कैन बी ऑकरिंग ड्यू टू बोथ विटामिन ए एज वेल एज विटामिन डी, ओके। तो ए 6 year गर्ल प्रेजेंट्स विथ येलोइश ऑरेंज डिस्कलरेशन ऑफ टीथ, शी गिव्स ए हिस्ट्री ऑफ इलनेस फॉर व्हिच शी वाज हॉस्पिटलाइज्ड एट एज ऑफ 4 to 5 years, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग कंडीशन इज द केस ऑफ डिस्कलरेशन ऑफ टूथ, एनीवन कैन टेल मी? आप हमारे पास जॉन्डिस, हाँ जॉन्डिस, ठीक है, जॉन्डिस है ये। एनवायरमेंटल डिस्कलरेशन ऑफ टूथ एक्सट्रिंसिक एक होता है, इंट्रिंसिक एक होता है, ठीक है। एक्सट्रिंसिक दैट इज दैट कैन बी रिमूव्ड, आपका जो यू डू नॉर्मल स्केलिंग करो तो आपका ठीक हो जाता है, बट जैसे एमेलोजेनेसिस इम्परफेक्ट है, डेंटिनोजेनेसिस इम्परफेक्ट है, डेंटल फ्लोरोसिस, ये इंटरनल लेयर्स में आपका हो जाता है, जैसे एनामेल के अंदर हो गया या डेंटिन के अंदर, ये आपका बाहर में होता है, बैक्टीरियल स्टेन्स जो होता है, आयरन हो गया, टोबैको हो गया, फूड एंड बेवरेजेस के कारण, जिंजाइबल हेमोरेज, रेस्टोरेटिव मटेरियल, मेडिकेशन, तो ये सब एक्सट्रिंसिक है, और इंट्रिंसिक में आपका ये सारा आता है, ठीक है। ये प्लीज रिमेम्बर ऑन
ये जो जितना सारा लिखा है मैंने यहाँ पे, इसको इंट्रिंसिक आता है और ये एक्सट्रिंसिक. ओके. इन ए यंग चाइल्ड माइक्रोग्नेथिया एंड माइक्रोसेफली आर सीन इन एसोसिएशन विद, कोई बोल सकता है? आई थिंक दिस इज अ टफ वन. तो माइक्रोग्नेथिया मतलब आपका जॉ इज स्मॉल एंड माइक्रोसेफली मीन्स द हेड इज स्मॉल, सो वी सी इट इन ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया. ओके. तो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया पता है आपको? सो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया में मतलब क्या होता है? आप यस या एनीवन नोस ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया? ओके. तो इसको व्हाट इज यूज्ड इन द डायग्नोसिस? पॉलीसोमनोग्राफी. ओके. इज द इन्वेस्टिगेशन यूज्ड इन द डायग्नोसिस ऑफ ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया. तो देखो, इस पेशेंट को वी आर डायग्नोसिंग पॉलीसोमनो, वी आर डायग्नोसिंग ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, सो दैट इज पॉलीसोमनोग्राफी इज यूज्ड. ओके. इन द करेंट कॉन्सेप्ट इट इज एक्सेप्टेड दैट द पोस्टीरियर एक्सटेंशन ऑफ नेसोपेलेटन सिस्ट कॉजेस फॉर्मेशन ऑफ. तो फर्स्ट थिंग इज दैट, इसको क्वेश्चन को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है. तो नेसोपेलेटाइन सिस्ट है, ठीक है? नेसोपेलेटाइन सिस्ट कहाँ पे होता है? एंटीरियर रीजन. अब इसका पोस्टीरियर एक्सटेंशन हो गया, यही सिस्ट अभी पोस्टीरियर एक्सटेंशन हो गया, तो क्या होगा अभी? व्हाट इट विल बिकम? मेडियन पेलेटाइन सिस्ट, और इट विल बिकम नेसो एल्वेलर सिस्ट, इट विल बिकम ग्लोबुलो मैक्सिलरी सिस्ट और नेसो लेबियल सिस्ट. ये है इसका क्वेश्चन. हैव यू अंडरस्टूड द क्वेश्चन? समझ में यस आया? सर. ओके. हाँ, मीडियम मीडियन पैलेटाइन सिस्ट. पेरिटेंसिस. हाँ, तो देखो, दिस इज नेसो पैलेटाइन सिस्ट. ओके. देन पोस्टीरियर एंड एंटीरियर एक्सटेंशन ऑफ नेसो पैलेटाइन सिस्ट इन मैक्सिलर मीडियन पैलेटाइन एंड मीडियन एल्वोलर सिस्ट रेस्पेक्टिवली. ओके. तो ये है मीडियन पैलेटाइन सिस्ट. ओके. तो यहाँ पे था पहले, कहाँ पे था? वी हैड इट हियर समवेयर. तो ये एक्सटेंशन हो गया, देन इट वेंट बिहाइंड. ओके. तो दैट इज मीडियन पैलेटाइन सिस्ट. ओके. व्हाट इज मीडियन अल्वोलर सिस्ट? इज ए रेयर सिस्ट. ओके. बहुत रेयर होता है, ऑकरिंग इन द बोनी अल्वोलस. अल्वोलस क्या है? जहाँ पे टूथ सॉकेट राइट, जहाँ पे हमारा दिस इज द आपका सोचो एक दांत है ना. ओके. तो दिस इज द सॉकेट जहाँ पे होता है ना, तो उसको अल्वियोलस बोलते हैं, ठीक है? बिटवीन मैक्सिलरी सेंट्रल इंसाइसर इट इज डिसेंगेज फ्रॉम अ पेरी एपाइकल सिस्ट बाय द फैक्ट दैट एडजेसेंट टीटर वाइटल. तो इसमें क्या होता है, मेडियन अल्वियोलर सिस्ट में एडजेसेंट एडजेसेंट जो दांत होता है दे आर वाइटल. ओके. तो दिस इज द वे वी डिफरेंशिएट इट फ्रॉम पेरी एपाइकल सिस्ट. हाइपर मोबिलिटी ऑफ टीएमजे इज नॉट सीन इन, बताओ तो कोई बता सकता है इसको? मार्फन सिंड्रोम. मार्फन सिंड्रोम में तो दिखाई देता है भाई, एक्सटेंसिबिलिटी होता है ना, वो इसमें भी मोबिलिटी होता है एलआर डेनलोस के तरह, नॉट लाइक एलआर डेनलोस बट सम सिम्टम्स आर देयर. ओके. तो दिस वन लेट मी टेल, एक चार्ट है आपका, लेट्स स्टडी दिस. कॉजेस ऑफ टीएमजे हाइपर मोबिलिटी, ठीक है? इंट्रिंसिक ट्रॉमा, आपका योनिंग कर लिया, वॉमिटिंग हुआ, वाइट बाइटिंग, सीजर डिसऑर्डर, इसके कारण भी हो सकता है. योनिंग कर लिया, आ कर लिया जोर से, तो टीएमजे हाइपर मोबाइल हो गया, ठीक है? फिर एक्सटेंसिक ट्रोमा, आपका फ्लेक्शन एक्सटेंशन इंजरी, इंट्यूबेशन, एंडोस्कोपी, डेंटल एक्सट्रैक्शन. डेंटल एक्सट्रैक्शन, मुंह ज्यादा खोल दिया पेशेंट का, आप फोर्सेप्स लगा रहे हो, तो उसका वो टीएमजे वहीं पे रह गया. ओके. तो फोर्सफुल हाइपर, आई डोंट नो व्हाट इज दिस बट वट एवर इट इज, प्लीज रिमेम्बर दैट एक्सटेंसिक ट्रोमा बाहर से ट्रोमा के कारण भी हो सकता है. एंड कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर, हाइपर मोबिलिटी सिंड्रोम. देखो, हाइपर मोबिलिटी सिंड्रोम में क्या क्या बताया है? एलर डनलॉस, मार्फन सिंड्रोम, दोनों आपका दिस आर आपका हाइपर मोबिलिटी सिंड्रोम है. साइकोजेनिक, यहाँ पे हैबिचुअल डिसलोकेशन, टार्डिव डिस्कनेसिया, तो साइकोजेनिक कारण के कारण भी होता है. मिसेलिनियस देयर आर सम ऑक्लूशियल डिस्क्रिपेंसी, प्रोस्तो में हो गया, सम अदर वर्टिकल डायमेंशन उल्टा पुल्टा हो गया. ड्रग इंड्यूस्ड फेनोथायाजिन के कारण हो सकता है. ओके. फेनोथायाजिन्स. ओके. बट वी डोंट सी इट इन केस ऑफ एंटीरियर डिस्क डिसलोकेशन. ओके. फेनोथायाजिन हमने पढ़ा, टार्डिव डिस्कनेसिया हमने पढ़ा, मार्फन सिंड्रोम भी पढ़ा, बट वी डिडंट स्टडी दिस एंटीरियर डिसलोकेशन इन द हाइपर मोबिलिटी ऑफ टीएमजे.
The causative association between TMJ hypermobility and this dislocation, TMJ dysfunction is not yet established, not established. Okay. Okay. The giant cell tumor is similar to giant cell granuloma in all of the following features except. ये हमने last class में पढ़ा था. This is the same question. Okay. It was repeated for two consecutive years. Anyone remembers क्या था? C. Okay. So the only statistical significant quantitative difference between lesion at the histological level was the greater number of nuclei in the giant cells of the giant cell tumor में greater number of nuclei होते हैं. ठीक है. तो giant cell tumor is a benign neoplasm. Head and neck region में होता है. Tongue is the most common location. And histocyte, fibrocyte ये सब ज़्यादा ज़रूरी नहीं है. Granular cell myoblastoma क्या होता है और granular cell tumor ये same thing. Okay. Painless tumor.